हरिओम तत्सत। धर्म हमारा जीवन के साथ जुड़ा हुआ है, धर्म हमारे आत्मा के साथ जुड़ा हुआ है और धर्म ये प्रकृति के साथ भी जुड़ा हुआ है। जन्म का आधार पर हमारा जीवन का फलादेश होता है। जन्म के आधार पर हम हर परिस्थिति भुगतना पड़ता है। जन्म के आधार पर ही हम अपना कर्तव्य कर्म को निभाने के लिए सुलभता या दुर्लभता अनुभूति करते हैं। तो कर्म के आधार पर हमारा जन्म होता है और कर्म के आधार पर भाग्य का निर्माण होता है। ज्योतिष के अनुसार जन्म का आधार लेकर फलादेश किया जाता है। जब ज्योतिष को आप समझोगे, जानोगे, तब आपको समझ में आएगा कि हम प्रकृति से बंधे हुए हैं। हमारा कर्तव्य कर्म प्रकृति के साथ जुड़ा हुआ है, हमारा व्यवहार प्रकृति के साथ जुड़ा हुआ है। हमारा आत्मा तो प्रकृति के साथ जुड़ा हुआ है। 5 तत्व से बना हुआ शरीर है, छठा तत्व अविनाशी है। सीधी बात है, हमारा आत्म तत्व प्रकृति के साथ जुड़ा हुआ है। तो ये ब्रह्मांड का निर्माता परम तत्व है, परमात्मा है। जब प्रकृति के 5 तत्व को नहीं समझते हैं, प्रकृति के 5 तत्व के व्यवहार को हम नहीं समझते हैं, तो धर्म को क्या समझ पाएंगे। इसलिए ज्योतिष का भी महत्व है। लेकिन न धर्म के बारे में सही सही ज्ञान है, ऐसे को गुरु बनाओगे, न ज्योतिष का ज्ञान है, ऐसे लोगों को गुरु बनाओगे, तो आप भ्रमित हो जाओगे, आप भ्रमित ही रहोगे। आप अपना कर्तव्य कर्म सही सही नहीं कर पाओगे, आप अपना अच्छा भाग्य नहीं बना पाओगे। जीवन जीना सिखाता है वो धर्म है। पूरा ब्रह्मांड को जो समझ सकता है वही धर्म का ज्ञान दे सकता है। ब्रह्मांड के व्यवहार को जो समझ सकता है वही धर्म का ज्ञान दे सकता है। धर्म सार्वत्रिक है, सनातन है, तभी तो कहा जाता है। ये जब ब्रह्मांड बना, ब्रह्मांड में जो पदार्थ बने, कब बने किसी को नहीं मालूम। पहला आत्मा, पहला जीवात्मा कब बना नहीं मालूम। ये धरती, सूरज, चांद, 5 तत्व प्रकृति के, अग्नि, वायु, ये भूमि, आकाश, वायु, ये सब कब बना नहीं मालूम। सीधी बात है, सनातन है। हमारा आत्मा भी सनातन है, हमारा धर्म भी सनातन है, परम तत्व भी सनातन है, प्रकृति भी सनातन है। परिवर्तन होता है प्रकृति में, लेकिन विनाश नहीं होता है। हमारा आत्मा भी शरीर छोड़ देता है, लेकिन आत्मा का विनाश नहीं है। वो 84 लाख योनि में जाता है, लेकिन आत्मा अजर अमर होता है। अनेक आत्माओं में परमात्मा है, आत्मा ही परमात्मा नहीं है। ये बात ठीक से समझ लेना, ठीक से समझना ही होगा।